हेलो आफ्रिवन आज मैं आपको बताऊंगी पोटलुकवा की कटिंग को कैसे लगाएं तो मेरे पास एक पोटलुकवा का प्लांट है इसे हम कुछ कलमे कटिंग कर लेंगे ये प्लांट गर्मी को सीजन में लगता है तो मैंने पहले से बहुत सारी कल्मों को कटिंग करके रखा है एक पोट में बहुत सारी मिट्टी को भर लेंगे आप किसी भी तरीके का पोट का इस्तमाल कर सकते हैं मैंने यहां पर प्लास्टिक पोट का इस्तमाल किया है आप चाहें तो इसमें खाद भी मिक्स कर सकते हैं अब मैं एक एक करके इन सभी पोटलुका की कटिंग को पोट में लगाऊंगी तो देखिए मैंने सभी पोटलुका की कटिंग को लगा लिया है पॉट्लुका को कई लोग पॉट्लुका, मोस्रोस और दो यूज नोट रोड़े कहते हैं तो आप मुझे जरूर बताईए रोड़े काफ शूपन हमने पानी दोंगी पानी हमें कमी देना हम क्योंकि पोटलुका प्लांट को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती इसकी लीफ जो होती है वो पानी को काफी स्टोर करके रख सकती है तो कुछ दिनों बात देखिए मेरे पौदों में कितने अच्छे फूल आ गया है कितनी अच्छे कलियां खिली हुई है अगर आप भी चाहते हैं आपके भी पौदे ऐसे ही ग्रो हों तो आप भी इसी तरीके से पोटलुका की कटिंग को लगाईए तो आप इसे हैंडिंग बास्किट में भी लगा सकते हैं थैंक्यू पॉर वाचिंग माई वीडियो